अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल। उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे और हमारी दुआ है कि आप हमेशा खुश रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें और इसी तरह हमें अपना प्यार दिखाते रहें। बिल्कुल जी। मेरा नाम मुअज्जम अली, मैं हूं तारिक महमूद। मैं मोहम्मद यूसुफ। तो आज हम जिस वीडियो पर रिजेक्ट करने जा रहे हैं, वीडियो का टाइटल है IAEA रिजेक्ट्स पाकिस्तान प्रोटेस्ट ओवर ब्रह्मोस मिसाइल इंसिडेंट, क्लीन चिट टू पाकिस्तान इंडिया। तो वो जो बरमोस मारा था इंडिया ने, उसकी क्लीन चिट मिल गई है। वीडियो देखते हैं और अपना रिव्यू कर देंगे। काउंट करते हैं 1 2 3 वीडियो स्टार्ट। नमस्कार एंड वेलकम यू वर्ल्ड अफेयर्स। मैं हूं प्रशांत धवन। 9 मार्च 2022 ये वो डेट है जब इंडिया ने गलती से एक ब्रह्मोस मिसाइल मार दिया था पाकिस्तान के मियां चानू के एरिया में। उसके बाद से हमने देखा है कि पाकिस्तान ने काफी बार इंटरनेशनल फोरम में भारत की आलोचना करी है और ये कहा है कि भारत के मिसाइल सेफ नहीं है। ब्रह्मोस न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल हो सकता था, यहाँ पे वॉलेट हो सकता था, और अगर पाकिस्तान में बहुत से लोग मारे जाते या फिर इनके सैनिक मारे जाते तो पाकिस्तान को भी जवाब देना पड़ता और एक न्यूक्लियर वॉर इंडिया और पाकिस्तान के बीच में स्टार्ट हो सकती थी। ये पाकिस्तान ने काफी बार कहा है इंटरनेशनली। इवन दो आप अगर देखो तो भारत ने अपनी गलती मानी है। हमारी इंडियन एयरफोर्स के 3 जो ऑफिसर्स थे इनको नौकरी से भी निकाला गया इस ब्रह्मोस मिस फायरिंग इंसिडेंट की वजह से। मगर पाकिस्तान इस एक्शन के बाद भी खुश नहीं था। पाकिस्तान चाहता था कि एक इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेशन हो कि ब्रह्मोस आखिर पाकिस्तान को लगा कैसे, यह मिसफायरिंग हुई क्यों। अब देखो, पाकिस्तान यहां पर अपना प्रोटेस्ट लेकर पहुंचा रहा एक टाइम पर IAEA के पास। और IAEA क्या है? यह है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी। इसके हेडक्वार्टर्स आपको मिलेंगे वियना, ऑस्ट्रिया में। और पाकिस्तान ने IAEA को कहा कि इंडिया के न्यूक्लियर वेपन्स क्या सेफ है क्या नहीं है, इस पर जांच पड़ताल करिए। नाउ फाइनली IAEA के चीफ ने यह बात क्लियर कर दी है कि ब्रह्मोस का जो मिसफायर हुआ, द मिसफायर ऑफ ब्रह्मोस मिसाइल इज नॉट ए कॉज ऑफ एनी स्पेसिफिक कंसर्न। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, जो बाय द वे दुनिया भर में न्यूक्लियर प्लांट्स, न्यूक्लियर वेपन्स, इन सब इश्यूज पर कमेंट करती है, इन सब इश्यूज में इन्वॉल्व रहती है। आप देखोगे ईरान के न्यूक्लियर बॉम्ब के इशू को लेकर भी हमेशा IAEA न्यूज में रहता है। इवन नॉर्थ कोरिया के केस में भी IAEA न्यूज में रहता है। तो यहाँ पर इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने क्लियरली ये बात बोलती है कि ये लोग बिल्कुल भी चिंतित नहीं है भारत के न्यूक्लियर वेपन्स को लेकर, ये मिसाइल मिसफायरिंग इंसिडेंट को लेकर। और बेसिकली आप कह सकते हैं कि भारत को प्रॉपर क्लीन चिट मिल चुकी है। और ऐसा नहीं है कि IAEA ने सिर्फ इतना ही कहा है, आगे इन्होंने ये भी ऐड किया कि इंडिया एक बहुत ही रिस्पॉन्सिबल कंट्री है और ये मान के चल रहे हैं कि भविष्य में ये देखना चाहेंगे कि इंडिया और यूरेनियम परचेज करे और ज्यादा बड़ी क्वांटिटी में अपने देश में न्यूक्लियर प्लांट बिल्ड करे। और ये बातें सुनकर काफी कष्ट हो रहा है पाकिस्तान को, क्योंकि यहाँ पे आपको जाननी पड़ेगी हिस्ट्री। पाकिस्तान और IAEA 2008 का साल था जब इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के जो चीफ थे उस वक्त, मोहम्मद साहब, इन्होंने ये कहा था ओपनली कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन्स अनसेफ है और IAEA बिल्कुल चिंतित हैं पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन्स को लेकर। इन्होंने ये कहा था कि मुझे डर लगता है कि पाकिस्तान में एक एक्सट्रीमिस्ट सरकार पावर में ना आ जाए और उससे क्या होगा कि पाकिस्तान में और इवन अफगानिस्तान में जो आतंकवादी संगठन है उनके पास चले जाएंगे पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन्स। अब यहाँ पे आप कहोगे ये बात ना कई लोग बोल चुके हैं, बाइडन ने भी दबे शब्दों में बोल दी, IAEA के चीफ ने तो 2008 में खुल के बात बोल दी थी। उसके अलावा भी आप देखोगे ऑलमोस्ट हर 2-3 साल में ना ये स्टेटमेंट दी जाती है। अब यहाँ पर आप एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मगर पाकिस्तान में ये सब होगा भी कैसे? तो देखिए, जिस सिनेरियो की यहाँ पर बात की जा रही है वो ये है कि आज के समय पाकिस्तान की जनता को समझ नहीं आ रहा कि ये लोग करें क्या। इकोनॉमी बुरी तरीके से फेल कर चुकी है, कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, कुछ इंडस्ट्री नहीं है। बेसिकली पाकिस्तान एज ए कंट्री धीरे धीरे एक फेलियर की तरफ बढ़ रहा है। फिर पाकिस्तान में जो लीडर्स हैं उन पर जो कॉन्फिडेंस है पाकिस्तान की पब्लिक का, ये कम हो रहा है, चाहे वो इमरान खान हो या फिर शहबाज शरीफ हो या फिर उनकी खुद की आर्मी हो। तो ऐसे टाइम में काफी बार क्या होता है, जैसे अफगानिस्तान में हुआ था, पाकिस्तान तालिबान है, ये लोग कहे कि अब ये सब छोड़ो, अब ये सब जो लोग हैं इनको साइड करो, हम अब रिलीजन की तरफ चलेंगे। बिल्कुल जो हमारे रिलीजन के हिसाब से प्रॉपर गवर्नमेंट होनी चाहिए शरिया कानून के अंडर, वो हम लागू करेंगे, उससे सब सॉल्व हो जाएगा, करप्शन वगैरह सब। एक बार को एक ऐसी पब्लिक जो इन्फ्लेशन से तंग आ चुकी है, करप्शन से तंग आ चुकी है, वो इस रास्ते पे चल देती है। तो उस केस में आप क्या करोगे जब पाकिस्तान की जनता भी कहेगी कि और कुछ समझ नहीं आ रहा, इमरान खान, शहबाज शरीफ आर्मी, कुछ समझ नहीं आ रहा। अंत में जो पावर है ना, ये एक्सट्रीमिस्ट एलिमेंट को देकर देखो, क्या पता ये देश को संवार दे। तो 2008 में जब IAEA की स्टेटमेंट आई थी उसके बाद पाकिस्तान को बहुत कष्ट हुआ था। और मुझे याद है कई देशों ने पाकिस्तान को बिल्कुल भी यूरेनियम एक्सपोर्ट करने से मना कर दिया था। सडनली आप कह लीजिए एक स्टेटमेंट
इंसिडेंट से पाकिस्तान की इमेज बुरी तरीके से खराब हो गई थी। उसके बाद चाइना ने काफी डिप्लोमेसी का यूज किया, बाकी कंट्रीज को मनाया और फिर हमने देखा कि 2013 के बाद से पाकिस्तान को कुछ यूरेनियम वापस से मिलना स्टार्ट हुआ। तो एक तो पाकिस्तान को यह झटका लगा था और पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने यह सोचा कि ये तो बैठे बैठे हमको एक धक्का लग गया, कुछ अभी पाकिस्तान में कुछ हुआ ही नहीं था, तब भी IAEA ने यह स्टेटमेंट दे दी। वेयरएज 2008 वही साल है जब इंडिया और IAEA ने एक ऐसा एग्रीमेंट साइन किया था जिससे इंडिया को अनइंटरप्टेड यूरेनियम की सप्लाई मिलने वाली थी, जिसको लेकर पाकिस्तान ने काफी विरोध भी किया था। तो आप कह लीजिए इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी को लेकर पाकिस्तान के माइंड में हमेशा एक बहुत ही बड़ा क्वेश्चन रहा है कि ये बहुत ज्यादा इंडिया की साइड लेते हैं, कभी पाकिस्तान के पक्ष में इनकी कोई स्टेटमेंट आई नहीं है। और जो ये ब्रह्मोस मिसफायरिंग हुई थी ना, पाकिस्तान को इस इंसिडेंट से उम्मीद ये थी कि IAEA इंडिया के खिलाफ एक्शन लेगा। जो इंडिया IA का न्यूक्लियर एग्रीमेंट हुआ था 2008 में, इसके अगेंस्ट जाकर ये इंडिया पे कुछ आप कह लीजिए सैंक्शंस या कुछ ना कुछ प्रतिबंध लगाएंगे। ये कहेंगे कि इंडिया के मिसाइल अनसेफ है, इंडिया के जो न्यूक्लियर वेपन है ये अनसेफ है। मगर IAEA ने सिंपली ये कहा है कि मिसाइल मिसफायरिंग बहुत ज़्यादा आम बात है, इसके बेसिस पर आप कुछ बड़ा एक्शन इंडिया जैसे अच्छे रिकॉर्ड वाले कंट्री के अगेंस्ट नहीं ले सकते। अभी रिसेंटली अगर हम देखें, 1 महीने पहले की बात है, साउथ कोरिया का भी एक मिसाइल मिसफायर हो गया था। ये मिसाइल नॉर्थ कोरिया को हिट तो नहीं किया, मगर साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया के बीच का एक इलाका है, वहां पर जाकर ये हिट किया था। और ये कोई छोटा मिसाइल नहीं था, एक शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल था। तो मिसाइल मिसफायरिंग देखिए एक बहुत ही ज़रा आम बात है, किसी भी कंट्री में हो सकती है और हो भी चुकी है इन द पास्ट। मिसाइल मिसफायरिंग US कर चुका है, इंडिया के केस में ब्रह्मोस का हो गया, उसके अलावा साउथ कोरिया का केस अभी हमने यहाँ पर देख लिया। ये साल में ऐसे इंसिडेंट्स बहुत सारे होते हैं। इसके बेसिस पर IAEA भारत पे एक्शन नहीं लेने वाला था और उल्टा IAEA के जो चीफ हैं राफेल मरीनो, इन्होंने ये भी ऐड किया है कि जिस तेजी से इंडिया में आज के समय न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है, ये तो इंडिया का सपोर्ट करने वाले हैं और यूरेनियम प्राप्त करने में। अभी मैं आपको ये बता दूं, दुनिया में ना अगर न्यूक्लियर रिएक्टर किसी कंट्री में बहुत ज़्यादा तेज स्पीड से बन रहे हैं, वो है भारत। चाइना आप कह सकते हैं, बिल्कुल चाइना का केस भी है। चाइना में आज के समय 21 न्यूक्लियर रिएक्टर अंडर कंस्ट्रक्शन है। चाइना के बाद आता है नंबर इंडिया का, सीधा 8। उसके बाद आपको नंबर दिखेगा टर्की, फिर रशिया। और ये बहुत ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ इसलिए है क्योंकि आप सोच कर देखिए, न्यूक्लियर पावर रिलेटिवली क्लीन होती है। बिल्कुल न्यूक्लियर वेस्ट निकलता है, वो आपको स्टोर करना पड़ता है। मगर आप ग्लोबल एवरेज टेम्परेचर की बात करें, क्लाइमेट चेंज की बात करें, तो उस केस में दुनिया को बहुत ही बेनिफिट होगा अगर इंडिया और चाइना दोनों बहुत ही बड़े स्केल पर न्यूक्लियर रिएक्टर बना दें और कोल फॉसिल फ्यूल की जगह न्यूक्लियर प्लांट से अपनी एनर्जी क्रिएट करें। अभी ऑलरेडी आप अगर देखो तो भारत में 22 ऑपरेशनल न्यूक्लियर पावर प्लांट आपको मिलेंगे, जिनकी कैपेसिटी है 6780 मेगावाट, जो वैसे काफ़ी हद तक कम है ओवरऑल हमारी इंस्टॉल्ड इलेक्ट्रिक कैपेसिटी से, जो 407 गीगावाट है। अभी हमें काफ़ी तरक्की करनी है, मगर आने वाले 10 से लेकर 15 सालों में इंडिया आप कह लीजिए न्यूक्लियर पावर में वर्ल्ड लीडर बनने वाला है। और ऐसे वर्ल्ड लीडर के अगेंस्ट IAEA कुछ एक्शन लेने नहीं वाला। इट इज़ वेरी बेसिक। उसके अलावा इंडिया का जो प्रीवियस ट्रैक रिकॉर्ड है ये भी बहुत ही क्लियर है। पाकिस्तान के AQ खान की तरह भारत के किसी भी साइंटिस्ट पर आरोप नहीं लगा कि हमने न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन करी है, न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के सीक्रेट्स बेचे हैं नॉर्थ कोरिया को या फिर किसी और कंट्री को। तो चाहे IAEA हो या फिर UN की कोई भी एजेंसी हो इन द फ्यूचर, हर जगह से पाकिस्तान को यही जवाब आने वाला है कि इंडिया का जो ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर इंसिडेंट था, ये हमारे लिए कोई भी कॉज ऑफ कंसर्न नहीं है और IAEA इसको लेकर कोई भी एक्शन नहीं लेने वाला। और फाइनली यहाँ पर मैं आपसे एक क्वेश्चन ही पूछूंगा जिसका आंसर आप सब लोग करोगे कमेंट सेक्शन में। क्वेश्चन यहाँ पर ये है कि IAEA इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के हेडक्वार्टर्स किस कंट्री में लोकेटेड है? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, USA, UK, ऑस्ट्रिया या फिर स्विट्जरलैंड। कमेंट सेक्शन में सब लोग करिए आंसर इस वीडियो में ही। इसका आंसर मैं आपको दे चुका हूं, तो इसका आंसर मैं फिर से रिपीट नहीं करूंगा। आपको पता होना चाहिए इसके बारे में, सिंस IAEA न्यूज़ में है 1957 में ये बना था। तो कमेंट सेक्शन में बताओ कि इसके हेडक्वार्टर्स आपको कहां पर मिलेंगे। और हाँ, फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे SSC, UPSC, बैंक, अनअकैडमी के वेरियस कोर्सेज अवेलेबल हैं जिनसे आप घर बैठ के तैयारी कर सकते हैं। आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। तो सिंपली जाइए कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको दिखेगी लिस्ट। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर SSC,
तो एसएससी के लिंक पर यहाँ पर करिए क्लिक और आपके सामने खुल जाएगा ये पेज और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं एसएससी का कोर्स 24 महीने 12 महीने का। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये कभी भी पे मत कर देना, सिंपली यहाँ पर कोड यूज करो PD10 और प्राइसेस अपने आप यहाँ पर गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। सो यूज द कोड PD10 एंड सेव योर हार्ड एंड मनी। सो इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। थैंक यू फॉर लिसनिंग एंड एज ऑलवेज गॉड ब्लेस यू ऑल। चलें जी, वीडियो खत्म हो गई और फाइनली ये भी फैसला किसी तरफ लगा तो सही। काफ़ी अरसे से केस कर रखा था, एक किस्म का वो ना ब्लेम लगा रहे थे पाकिस्तान वाले। लेकिन यहाँ पे बात ये है कि जो रिकॉर्ड है ना वो तो भाई पाकिस्तान के खिलाफ है। इंडिया ने तो अपने रिकॉर्ड जो है ना बिल्कुल वो क्लीन और क्लियर रखा है। इस तरह का इल्ज़ाम कुछ है नहीं, ना किसी पे पहले हमला किया, बिल्कुल ना कोई ऐसी कोई सबूत, ना कोई ऐसी कोई चीज जिससे कोई बंदा ब्लेम कर सके। और देखा जाए तो एक इंडिया उभरता हुआ कंट्री है भाई, उसको पूरी दुनिया जो है वो दुश्मन होंगे वही जो है वो सपोर्ट नहीं कर रहे होंगे, वरना जो सही कंट्री है वो सपोर्ट करेंगे भाई। अपने दम पे भाई मेहनत करके आगे आ रहे हैं तो भाई वो सपोर्ट करते हैं। तारक भाई, इंडिया ने अपनी वैल्यू बनाई है, इसी वजह से उसको कोई ब्लेम कर भी नहीं सकता सिवाय पाकिस्तान के। सही बात है। और ये भाई खतरनाक तो था, ये अगर इसमें अगर नुकसान कुछ होता ना पाकिस्तान का, हाँ सही बात, अगर तब जाके बहुत बड़ा इशू ये बन सकता था, इशू बन सकता था। लेकिन जो जिस हालत में पाकिस्तान था ना, ये मैं कहता हूँ जो भी हो जाता कुछ भी नहीं होना था। बस ऐसे ही बहुत आवाजें मुझे उठनी थी। जब नई आवाजें क्यों उठनी, ये ऐसे ही होना भाई साहब। पाकिस्तान इस हालत में नहीं, जंग की हालत में बिल्कुल नहीं। तो पहले कब जंग की हालत में होता था, जितनी जंगें उस वक्त तो तगड़ा था, आज तो वो बिल्कुल दिवाली के कगार पे खड़ा गया। थोड़ी बहुत इंडिया बहुत पावरफुल है भाई, इंडिया से अब लड़ना पाकिस्तान के बस की बात ही नहीं है। नहीं, बस किसी के ना वो उंगली पे ना लग जाए, वरना पाकिस्तान में वो दम नहीं रहा इंडिया से जंग लड़ने वाला। न्यूक्लियर वेपन है वो बस दिखाने के लिए है। लेकिन जिन ऑफिसर की वो गलती से हुआ, इंडिया नौकरी से भी निकाला तो भाई प्रोफेशनल थी ना, गलती थी, प्रोफेशनल काम किया। लेकिन जब मिसफायर हुआ तब भी इंडिया वाले ने बोल दिया था, बड़े बड़े ऑफिसरों ने और हुक्मरानों ने बोल दिया मिसफायर हो गया गलती से। उन्होंने ऊपर से माजरत भी की है, ये नहीं भी ऊपर अक्कड़ नहीं दिखाई हमने ये किया है काम। और वो भी दूसरे तीसरे दिन बोला है कि हमसे हो गया है मिसफायर। पहले पाकिस्तान पता ही नहीं था भी आया कहां से, किसने पता तो था कि ब्रह्मोस इंडिया के पास है, बात नहीं है, मौजूद के पता तो नहीं इनका बयान आया उसके बाद इंडिया ने स्टेटमेंट दी थी। बाकी ये है कि ये यूरेनियम जो है वो पाकिस्तान के पाबंदियां भी लगी कि पाकिस्तान जो है वो न्यूक्लियर वेपन जो है वो जब खराबे होंगे भाई साहब पाबंदियां। बाकी ये है कि राजस्थान से भी यूरेनियम निकली है, इंडिया ऊपर से भी इंपोर्ट करता है। एनर्जी में वो जिस तरह बता रहे थे सर कि कितने 8 प्लांट है, 21 जो है वो चाइना वो रिएक्टर। हाँ, तो ये है कि भाई साहब ये अगर इंडिया की जितनी ज्यादा जरूरत है एनर्जी की, तो ये तो भाई जरूरी है। एनर्जी से ही पावर है ना, सही बात। किसी भी कंट्री की पावर उसकी एनर्जी से ही, और ये सस्ता सोर्स भी है। हाँ, सस्ता सोर्स भी है और थोड़ी चीज से ज्यादा एनर्जी पैदा कर सकती है। बिल्कुल बिल्कुल ऐसी बात है। और जितनी ज्यादा हो रही ट्रेनें चल रही हैं, बिजली पे सारा निजाम चल रहा है, तो इंडिया को तो आने वाले वक्त में व्हीकल जो है वो भी बिजली इलेक्ट्रिक बनाई जा रही है। सही बात है। तो जिस तरह फ्यूल खत्म होता जा रहा है तो बिजली तो बेशक बन जाएगी ना। सही बात है। और पाकिस्तान के पास देख लें कोई इतना सिस्टम नहीं है कि वो बिजली बना सके, एटमी बिजली। हालांकि यहाँ पे वो इदारा बना हुआ, पता नहीं बनाते भी होंगे बनाते थोड़ी बहुत, लेकिन वो बड़े पैमाने पर नहीं बन रही। और बाकी पाकिस्तान का 2 वक्त की रोटी नहीं तारक भाई मिल रही, इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट और इस तरह की जो चीजें वो कैसे। महकमा तो है ना एटॉमिक एनर्जी का, महकमा वो पाकिस्तान को खा ही रहा है थोड़ी कम। कोई भी पाकिस्तान का महकमा कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, लेकिन सिर्फ पाकिस्तान को खाने वाले जो चीजें काम की होती है ना पाकिस्तान में वो महंगी हो जाती है। सोलर एनर्जी वाले जो पैनल हैं वो भाई महंगे हैं पाकिस्तान में, वो बंदे आम बंदा लेने के वो ले ही नहीं सकता।
ये हालत है पाकिस्तान में। और ऊपर से बिजली इतनी महंगी कि भाई गरीब बंदा जो है ना, उसको अगर बिल पे करना पड़े तो अपना बच्चों का पेट काट के वो ना बिल पे करता है। ये हालात है पाकिस्तान में। पढ़ाई तो दूर की बात, वो 2 टाइम का खाना उसको मिल जाए, यही बड़ी बात है उसके लिए। और बाकी भाई साहब, इंडिया की जो आर्मी है या जो भी पॉलिटिशियंस है, प्रोफेशनल है, वो उनमें इस तरह की जो है ना, वो कहें कि मिसबिहेव हो गया या जो एक होता है ना खराबी करने वाली बात, वो नहीं है। पाकिस्तान वाले जो है ना वो कर लेते हैं, तो इन पे कुछ यकीन भी नहीं हो। जिस तरह था ना, वो एक बंदा था, वो उसके बकरियां थी, तो वो हर रोज कहता था चोर आ गया जी, चोर आ गया। वो लोगों के साथ मजाक करता था। तो एक दिन सॉरी वो शेर आ गया, बकरियां वाला था बंदा। तो वो हर रोज ना वो लोगों को बुलाता, शोर मचा देता, शेर आ गया। जब लोग इकट्ठे होते तो वो हंस रहा होता, मजाक कर देता कि भाई मैंने तो मजाक किया है। तो ये हालत है भाई साहब के पाकिस्तान में। वो यूएन में जाके और दूसरी जगह पे जाके वो बार बार शोर मचा के कश्मीर का मुद्दा उठा के, इधर का मुद्दा उठा, वो शोर मचा के अपनी वैल्यू खुद ही खराब कर दी। तो अपनी जब वैल्यू होगी भाई साहब, तब जाके ना वो दूसरी दुनिया में भी रोब दबदबा पड़ता है। लेकिन अमेरिका ने क्लीन चीट तो दिया है, ऊपर से वो सपोर्ट भी करता है जो एटमी पावर है ना, उसकी सेफ्टी के लिए। उसने बोल दिया था, पता नहीं वो किस वजह से बोल दिया था, लेकिन बाद में उसने माजरत भी की और बोला हम सपोर्ट करते हैं। तो वो चेक तो करते हैं, पैसे भी देते हैं फिर मेंटेनेंस के लिए सारा। पाकिस्तान के हथियार नहीं है भाई, सेफ है भाई न्यूक्लियर वेपन। बाकी जो है ना, इतने सालों से ये तकरीबन मैं कहता हूँ 70 साल से ये रेडिकलाइज जो बंदे हैं ये हैं, पावर में भी है, सारा कुछ है बीच में। तो देख रहे हैं आज तक तो सेफ ही पड़े हैं, इंशाल्लाह आगे भी सेफ ही रहेंगे, महफूज ही रहेंगे जब तो तक भाई। जो मेरे ख्याल में आम आवाम है ना, जितना मर्जी अजमा ले वो इनको नहीं जमाएगी। जो धमाके करने वाले हैं उनको नहीं जमाएगी। तो ठीक है भाई, मिलते नहीं वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।